हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग। मेरे डिजिटल वर्ल्ड चैनल पर आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए अमेजन का कुछ नया लेटेस्ट वीडियो स्टार्ट हो गया दोस्तों। उसको सबसे पहले आपको लाइव खेल के आपको दिखा देता हूँ। तो सबसे पहले आपको 3 लाइन पे जाना है, उसका प्रोग्राम फीचर में जाना है दोस्तों, उसका फन जोन में चले जाना है। तो ये देखिए दोस्तों, कुछ 2 लेटेस्ट वीडियो स्टार्ट हो गए हैं जिसमें आप पार्टिसिपेट करके बहुत सारे प्राइज जीत सकते हैं। तो देखिए दोस्तों, फर्स्ट है जिसमें आप पार्टिसिपेट करके 10,000 अमेजन पे बैलेंस जीत सकते हैं, और नेक्स्ट है जिसमें आप पार्टिसिपेट करके 15,000 अमेजन पे बैलेंस जीत सकते हैं। तो चलिए दोनों को मैं बारी बारी से पार्टिसिपेट कर लेता हूँ। सबसे पहले इस क्विज को पार्टिसिपेट कर लेता हूँ, बोट क्विज टाइम दोस्तों। इसको चलिए मैं पार्टिसिपेट कर लेता हूँ। उससे पहले अपने चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए दोस्तों, और जाकर टेलीग्राम पे भी जरूर ज्वाइन कीजिए। टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ दोस्तों। तो देख लेते हैं इसका कब तक लास्ट डेट है। तो जैसे आप टर्म एंड कंडीशन पर क्लिक कीजिएगा दोस्तों, तो यहाँ देखिए दोस्तों इसका लास्ट डेट है दोस्तों, लास्ट डेट 20 दिसंबर तक है। तो 20 दिसंबर से पहले जाकर इसमें कहीं भी पार्टिसिपेट कर लीजिएगा दोस्तों। चलिए इस क्विज में पार्टिसिपेट कर लेते हैं। तो इसका फर्स्ट क्वेश्चन का आपका आंसर होगा दोस्तों 4 नंबर 1.54 इंच। सेकंड क्वेश्चन का आंसर है दोस्तों 4 नंबर स्ट्रॉप। थर्ड क्वेश्चन का आंसर है दोस्तों 1 नंबर ट्रू। फोर्थ क्वेश्चन का आंसर है दोस्तों 4 नंबर स्ट्रेस लेवल्स। और पांचवा क्वेश्चन का आंसर है दोस्तों 4 नंबर ऑल ऑफ द एबव। तो इसी तरह दोस्तों जाइए और टोटल पांचों क्वेश्चन का आंसर सही सही देकर इसमें पार्टिसिपेट हो जाइए दोस्तों। इसका चेक अनाउंसमेंट 21 दिसंबर को होगा। जो भी विनर बनेंगे उनको नोटिफिकेशन के द्वारा मैसेज भेज दिया जाएगा दोस्तों। और बाकी के नीचे देख लेते हैं दोस्तों कौन सा क्विज है, तो इसको आप क्या कर लीजिएगा, नोटिफाई कर लीजिएगा। अगर आपका ये वॉच ये अवेलेबल होगा तो आपको ये नोटिफिकेशन भेज देगा दोस्तों। तो इसी तरह देख लेते हैं एक और नया क्विज है दोस्तों, चलिए इसमें भी पार्टिसिपेट कर लेते हैं दोस्तों। तो इसका भी लिख लेते हैं दोस्तों, लास्ट डेट कब तक है। देखिए दोस्तों इसमें टोटल आपको 7 क्वेश्चन पूछेगा, 7 क्वेश्चन का सही आंसर दीजिएगा। अगर आप लकी बनते हैं तो 100% 15,000 अमेजन पे बैलेंस मिलेगा दोस्तों। तो इसका देख लेते हैं टर्म एंड कंडीशन जैसे आप क्लिक कीजिएगा दोस्तों, तो इसमें देख लेते हैं इसका कब तक लास्ट डेट है। तो ये देखिए दोस्तों इसका लास्ट टेस्ट है दोस्तों 31 दिसंबर। 31 दिसंबर में आने में टाइम है, तो 31 दिसंबर से पहले कभी भी इसमें पार्टिसिपेट कर लीजिएगा दोस्तों। चलिए इसको मैं पार्टिसिपेट कर लेता हूँ। तो दोस्तों इसका फर्स्ट क्वेश्चन का आपका आंसर होगा दोस्तों 2 नंबर 1 दिसंबर 1963। सेकंड क्वेश्चन का आंसर है दोस्तों 4 नंबर जियोग्री वी एंड क्वीन मैरी। थर्ड क्वेश्चन का आंसर है दोस्तों 2 नंबर बैंकिंग चंद्र चटर्जी। फोर्थ क्वेश्चन का आंसर है दोस्तों 3 नंबर कोलकाता। 5 क्वेश्चन का आंसर है दोस्तों 2 नंबर डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन। छठा क्वेश्चन का आंसर है दोस्तों 3 नंबर एस विजय लक्ष्मी पंडित। और 7वां क्वेश्चन का आंसर है दोस्तों 1 नंबर तारे जमीन पर। तो इसी तरह दोस्तों जाइए और टोटल 7 क्वेश्चन का आंसर सही सही देकर इसमें क्विज में पार्टिसिपेट हो जाइए दोस्तों। इसका चेक अनाउंसमेंट 31 दिसंबर को होगा। जो भी विनर बनेंगे उनको नोटिफिकेशन के द्वारा मैसेज भेज दिया जाएगा दोस्तों। और तो इसी तरह दोस्तों जाइए और जितने बाकी के नीचे क्विज देख रहे हैं दोस्तों, सभी क्विज में पार्टिसिपेट नहीं किए तो जल्दी जाकर पार्टिसिपेट कर लीजिए दोस्तों। स्पिन विन है और क्विज है, सारे क्विज का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ दोस्तों। वहाँ से वीडियो को देखिए और सभी क्विज में पार्टिसिपेट कर लीजिए दोस्तों, अगर अभी तक आप पार्टिसिपेट नहीं किए हैं दोस्तों। ओके दोस्तों, अपने चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए दोस्तों, और टेलीग्राम पर भी जरूर ज्वाइन हो जाइए दोस्तों। क्योंकि जो भी ऑफर से रिलेटेड आते हैं, जो भी मनी अर्निंग से रिलेटेड आता है, सबसे जरूर मैं वीडियो बनाकर दिखाता हूँ दोस्तों। लाइव आपको वीडियो बनाकर दिखाता हूँ। ओके दोस्तों, गुड बाय।